आपको लेना है चित्रक मूल 100 ग्राम और तालिस पत्र भी 100 ग्राम और इमली गुद्दा 50 ग्राम, जीरा 100 ग्राम और काली मिर्च 100 ग्राम। इसके अलावा छोटी पीपल भी आपको 100 ग्राम और अम्लवेत ये आपको 50 ग्राम। इस तरह से इन सबको आपको जो है इमाम दस्ते में डालकर अच्छी तरह से कूट लेना है और इसमें सौंठ आपको ऐड करनी है, सौंठ भी इसमें मिला लेना है और कूट के आपको इसको जो है दलिया जैसा यव कूट कर लेना है। यव कूट जब हो जाएगा इस तरह से, इसके बाद में आपको जो है इसको बिल्कुल कूट के बिल्कुल महीन पाउडर बना लेना है और जब ये बिल्कुल महीन पाउडर हो जाएगा तो आपको जो है 100 ml पानी में आपको इमली का गुद्दा 50 ग्राम मिलाना है और इसको एक रात के लिए भिगो देना है। और इसके बाद में आपको जो है जो पाउडर हमने तैयार किया उसमें आपको 4 किलो गुड़ मिलाना है। 4 किलो गुड़ मिला के आपको इसको जो है बिल्कुल मिक्स कर लेना है अच्छी तरह से। आपको जो है इसको 4 किलो गुड़ ये जो पाउडर हमने तैयार किया उसमें आपको मिक्स कर लेना है और मिक्स करने के बाद में जो है आपको इसमें इमली का पानी मिला के अच्छी तरह से गूंद लेना है और छोटी छोटी आपको गोलियां बनानी है। ये तैयार हो गई आपकी स्वास्थ्य की